नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप। दोस्तों आज हम बात करेंगे बलगम वाली खांसी के ऊपर। खांसी का कारण, लक्षण और बेहतरीन होम्योपैथी दवा के बारे में बताएंगे। दोस्तों इससे पहले डॉक्टर केशव कुमार यूट्यूब चैनल को अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो पहले सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन दबाना ना भूलें। दोस्तों अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना भी ना भूलें। चलिए दोस्तों, तो हम बात करते हैं बलगम वाली खांसी के ऊपर। दोस्तों बदलते मौसम और खान पान के कारण किसी को भी खांसी की समस्या हो सकती है। हालांकि खांसी की समस्या जल्द ठीक हो जाती है, लेकिन समय रहते इलाज न करने पर यह गंभीर रूप ले सकती है। इसलिए अगर किसी को हल्की सी खांसी भी है तो उसे ठीक करना जरूरी है। दोस्तों हम आपको रात में खांसी आने का कारण और बलगम वाली खांसी का होम्योपैथिक इलाज बताएंगे। खांसी के कारण। दोस्तों खांसी होने के कारण क्या है? कई लोगों को बार बार खांसी की परेशानी होने लगती है, जिसका असर उनकी सेहत पर भी पड़ता है। कारण है एलर्जी, ट्यूबरकुलोसिस या टीबी, धूल मिट्टी, प्रदूषण, दमा, श्वसन तंत्र के संक्रमण जैसे ठंड लगना या निमोनिया, मौसम का बदलना, फेफड़ों का कैंसर, मुंह सूखना, ब्रोंकाइटिस, टॉन्सिल का संक्रमित होना यानी टॉन्सिलाइटिस, धूम्रपान करना, काली खांसी, ठंडी चीज़ें जैसे आइसक्रीम या कोल्ड ड्रिंक का सेवन। दोस्तों खांसी के लक्षण क्या है? खांसी की समस्या होने पर इसके लक्षण खांसी के कारण के आधार पर दिखाई दे सकते हैं। दोस्तों गले में खराश होना, गले में दर्द होना, बुखार आना, सिर दर्द, थकान होना, सीने में दर्द होना, सांस लेने में परेशानी होना, नाक बंद होना, उल्टी आना, नींद न आना, सीने में जलन होना, खाने की इच्छा न होना। दोस्तों खांसी के कितने प्रकार होते हैं? दोस्तों जब खांसी जल्द ठीक हो जाए तो इसे सामान्य माना जाता है, लेकिन अगर यही खांसी ज़्यादा दिनों तक रहती है तो यह चिंता का कारण हो सकता है। इसलिए यह जरूरी है कि समय रहते खांसी के प्रकार की पहचान कर खांसी का इलाज किया जाए। कितने प्रकार है? प्रथम है तीव्र खांसी, एक्यूट कॉफ। यह खांसी आमतौर पर तेजी से शुरू होती है। इसके पीछे मुख्य कारण सर्दी, फ्लू या साइनस संक्रमण होता है। इस प्रकार की खांसी आमतौर पर 3 सप्ताह में ठीक हो जाती है। नेक्स्ट, सब एक्यूट खांसी। जब एक्यूट खांसी 3 हफ्ते बाद भी ठीक नहीं हो और 8 हफ्ता तक रहे तो उसे सब एक्यूट खांसी कहा जाता है। दोस्तों नेक्स्ट, पुरानी खांसी, जिसे क्रोनिक कफ कहेंगे। यह खांसी कई दिनों तक रहती है और कई बार 8 हफ्ते से ज़्यादा समय तक रह सकती है। ऐसे में बिना देर करते हुए तुरंत डॉक्टर के पास जाएं और अपनी परेशानी बताएं। नेक्स्ट, कुकर खांसी। यह खांसी संक्रमण से होती है जो नाक और गले को प्रभावित करती है। यह खांसी ज़्यादातर बच्चों को होती है। नेक्स्ट, सूखी खांसी, ड्राई कफ। यह खांसी गले में खराश के साथ होती है। बार बार लगेगा कि गले में कुछ फंसा है। इसमें खांसने से बलगम नहीं निकलता है। यह खांसी बदलते मौसम या धूल मिट्टी या प्रदूषण के कारण हो सकती है। नेक्स्ट, रात में खांसी, जिसको नॉकटर्नल कफ। यह खांसी ज़्यादातर रात को होती है। यह कभी कभी इतनी तीव्र हो जाती है कि मरीज को नींद भी नहीं आती है। नेक्स्ट, बलगम वाली खांसी। दोस्तों इसमें खांसते समय बलगम निकलता है। इस तरह की खांसी में सीने में बलगम जमा हो जाता है, जिस कारण मरीज को
सांस तक लेने में परेशानी होती है। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम इसी बलगम वाली खांसी पर बेहतरीन होम्योपैथिक दवा बताने जा रहे हैं। चलिए दोस्तों, अब हम बेहतरीन होम्योपैथिक दवा के बारे में बात करते हैं, जिसमें सर्वप्रथम मदर टिंचर फार्मूला के बारे में बता रहे हैं दोस्तों, जिसमें पहली मेडिसिन है यूकैलिप्टस ग्लोब्यूलस क्यू मदर टिंचर, सेकेंड मेडिसिन बल्सम पेरू क्यू और थर्ड मेडिसिन है हाइड्रेस्टिस कैनाडेंसिस क्यू। इन तीनों दवा को मदर टिंचर में 20-20 ml की मात्रा में होम्योपैथिक दुकान से लाना है और 60 ml की खाली शीशी में मिलाकर रख लेना है। मेरा कहने का मतलब है कि आप कितना भी क्वांटिटी में मिलाएं, पर बराबर मात्रा में। जैसे 30-30 ml ले तो 30-30 ml तीनों दवा लें, 20-20 ml ले तो 20-20 ml तीनों दवा लें। तो बराबर मात्रा में तीनों दवा को मिला लेना है और इससे 20-20 बूंद आधे कप गुनगुने पानी में मिलाकर सुबह और शाम लगातार उपयोग करना है। ज़्यादा दिक्कत हो तो 3 टाइम भी उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों, नेक्स्ट एंटीमोनियम टार्टिकम 30। इसका लक्षण है दमे या गले में गाढ़े कफ से भरे होने से घर घर शब्द सुनाई देना। नेक्स्ट एमोनियम कार्बोनिकम 30। इसका सिम्टम है दमे की प्रकृति के वृद्ध व्यक्तियों की खांसी में बहुत कफ आना। नेक्स्ट इपिकाकुहाना 30। इसमें है कि पुरानी खांसी जिसमें छाती में कफ भरा हो, कठिनाई से निकले। नेक्स्ट हीपर सल्फर 30। इसका लक्षण है पुरानी खांसी, दमे की प्रकृति, खांसते खांसते गला रूंध जाना, कफ निकलने में कठिनाई होना। नेक्स्ट 5वीं दवा है कालीबाइक्रोम 30 पावर में। इसमें है कि खांसने में कठिनाई, डोरे जैसा तारदार कफ का निकलना। दोस्तों, इन 5 दवा में से जिस दवा का लक्षण आपको मिलता हो वह एक दवा इसमें से उपयोग करें। इसके साथ जो मैं पहले मदर टिंचर फार्मूला बताया हूँ वह फार्मूला भी उपयोग करना है और इन 5 मेडिसिन में से जिसका लक्षण मिल रहा है वह 30 पावर में ले ले और 2-2 बूंद डायरेक्ट टंग पर सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम उपयोग करें। दोस्तों, कितना भी पुराना बलगम वाली खांसी क्यों ना हो वह समाप्त हो जाएगी। लगातार 1 से 2 महीना आपको उपयोग करना है। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। फिर हम मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।